بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست. قيل: ما هن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. رواه مسلم. محترم ناظرین، ہم اور آپ بندوں کے حقوق اس سیریز میں آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے مسلمانوں کے حقوق. ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر کیا حق ہیں، کون سے حقوق ہیں؟ آئیے سب سے پہلے ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان کے کیا حق ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 6 حق ہیں. سوال کیا گیا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سے حقوق ہیں، کیا ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اذا لقیته فسلم علیہ، کہ جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے ملاقات کرے تو چاہیے کہ اسے سلام کہے. وَإِذَا دَعَاكَ فَأَجِبْهُ، جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو دعوت دے تو اسے چاہیے کہ اس کی دعوت کو قبول کرے. تیسرا حق، جب ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے خیر خواہی طلب کرے تو اسے چاہیے کہ اس کی خیر خواہی کرے. اور جب ایک مسلمان چھینکنے کے بعد جب وہ الحمدللہ کہے تو دوسرے مسلمان کو چاہیے کہ اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہے. ایک مسلمان جب بیمار ہو تو دوسرے کے لیے ضروری ہے کہ اس کی عیادت کرے. اور جب ایک مسلمان کا انتقال ہو جائے تو دوسرے مسلمان کو چاہیے کہ اس کے جنازے میں شریک ہو. تو یہ 6 حق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی. پہلا حق جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا، اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مسلمان جب دوسرے مسلمان سے ملاقات کرے تو اسے چاہیے کہ سلام کہے، یعنی السلام علیکم کہے. السلام علیکم کہنا یہ سنت موقعہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو جب سلام کرتے ہیں تو سلام کرنے سے باہم ایک دوسرے سے محبت پیدا ہوتی ہے، محبت کا ذریعہ بنتا ہے سلام. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: واللہ لا تدخلون الجنة حتی تؤمنوا، کہ اللہ کی قسم تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے، حتی تؤمنوا، یہاں تک کہ تم مومن بن جاؤ. ولا تؤمنوا حتی تحابوا، اور تم مومن بن ہی نہیں سکتے جب تک آپس میں ایک دوسرے سے تم محبت نہ کرنے لگو. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتمو، کہ کیا میں تمہاری رہنمائی ایک ایسی چیز کی جانب نہ کر دوں
क्या मैं तुम्हें एक ऐसी चीज ना बतला दूं कि जिसके करने की वजह से तुम्हारे दरमियान आपस में एक दूसरे से मोहब्बत रहेगी, तुम्हारे दिल के अंदर जो सी बुग्ध, कीना, हसद, ये सारी चीजें निकल जाएंगी, तुम आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करने लगोगे, क्या मैं तुम्हें वो चीज ना बतला दूं? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अफशु सलाम बैनकुम, तुम आपस में एक दूसरे को खूब सलाम करो, सलाम को खूब फैलाओ, सलाम को आम करो, खूब लोगों को सलाम करो। सलाम करने से एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के दरमियान मोहब्बत पैदा होगी, लोग एक दूसरे से नफरत करना छोड़ देंगे, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के दरमियान जो दूसरे मुसलमान से जो हसद करता है, बुग्ज रखता है, कीना रखता है, ये सारी चीजें सलाम करने से दूर हो जाएंगी, सलाम करने से लोग एक दूसरे से मोहब्बत करेंगे। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। सलाम कैसे किया जाए, सलाम का तरीका क्या है, ये भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया कि उसके आदाब क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, युसल्लिमु सगीर अलल कबीर, कि छोटा बड़े को सलाम करे, वल मारु अलल काइद, गुजरने वाले बैठे हुए को सलाम करे, वल कलील अलल कसीर, थोड़े लोग ज्यादा को सलाम करें। इस हदीस को इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी सुनन के अंदर जिक्र किया है। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदाब और तरीके बतलाए कि छोटा शख्स बड़े को सलाम करे, सवार करने वाला जो सवारी कर रहा है वो बैठे हुए को सलाम करे, और थोड़े लोग ज्यादा को सलाम करें। ये एक अदब है और एक तरीका है। लेकिन अगर छोटा बड़े को सलाम नहीं करता है, या सवार बैठे हुए को सलाम नहीं करता है, थोड़े लोग ज्यादा को सलाम नहीं करते हैं, तो ऐसा नहीं कि बड़ा छोटे को सलाम ना करे, बड़े को चाहिए कि छोटे को सलाम करे, ज्यादा लोग बैठे हुए हैं उन्हें चाहिए कि थोड़े लोगों को सलाम करे। क्यों? क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो सलाम जाए और बर्बाद हो जाएगा। इसलिए हम सलाम को जाए होने से बचाएं, और अगर लोग उस तरीके को अख्तियार नहीं करते हैं, छोटा अगर बड़े को सलाम नहीं करता है, तो बड़े को चाहिए छोटे को सलाम करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को आप देखें, आप जब रास्ते में चलते थे, छोटे छोटे बच्चे गुजरते थे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सलाम करते थे। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु का भी मामला यही था कि वो छोटे छोटे बच्चों को सलाम कर रहे हैं। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीका है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे छोटे बच्चों को सलाम किया करते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु भी छोटों को सलाम किया करते थे। तो अगर छोटे बच्चे बड़ों को सलाम नहीं करते हैं, या अगर बड़ों की मुलाकात छोटे से होती है, तो बड़े भी छोटे को सलाम करें। लेकिन अदब और जो तरीका बतलाया गया है वो ये कि छोटे बड़े को सलाम करें, सवार बैठे हुए को सलाम करें, और थोड़े लोग ज्यादा लोगों को सलाम करें। सलाम का तरीका क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स अस्सलामु अलैकुम कहे, तो जवाब देने वाले के लिए जरूरी है कि वो बेहतर जवाब दे, अच्छा जवाब दे। अच्छा जवाब का क्या मतलब? यानी अगर कोई शख्स कहता है अस्सलामु अलैकुम, तो जवाब में दूसरा शख्स वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह कहे। अगर सलाम करने वाला अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह कहता है, तो जवाब देने वाला बेहतर जवाब दे, यानी कहे वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाया कि वइदा हुय्यितुम बितहय्यतिन फहय्यु बिअहसन मिन्हा औ रुद्दूहा, कि जब तुम में से कोई शख्स किसी को सलाम करे तो उसे चाहिए बेहतर जवाब दो, और अगर बेहतर जवाब नहीं देते हो तो उसको वही लौटा दो। यानी अगर किसी ने अस्सलाम वालेकुम कहा तो तुम वालेकुम अस्सलाम कह दो, लेकिन अगर तुम इजाफा करके जवाब दोगे, व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहकर बढ़ाकर जवाब दोगे, तो ये बेहतरीन चीज है, बेहतर है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अदब और तरीका बतलाया है सलाम के जवाब का। तो ये पहला हक
एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर यह है कि जब एक मुसलमान दूसरे को सलाम कहे तो दूसरे मुसलमान को चाहिए कि उसे जवाब दे, और ज्यादा से ज्यादा लोगों को सलाम करना चाहिए। क्यों? क्योंकि सलाम करने से एक दूसरे के दरमियान मोहब्बत पैदा होती है। मोहतरम नाजरीन, एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर जो दूसरा हक है वो ये कि जब एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को दावत दे तो उसे चाहिए कि उसकी दावत पर लब्बैक कहते हुए उसकी दावत को कबूल करे। या इसी तरीके से एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को खाने की दावत नहीं देता है, बल्कि इस वजह से उसे बुलाता है कि ताकि वो उसकी मदद करे, उसकी अच्छी रहनुमाई करे, उसे कोई अच्छा मशवरा दे। इस तरीके से अगर बुलाता है तो दूसरे मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो उसकी दावत को कबूल करे। रही बात आम दावत की, तो एक मुसलमान दूसरे मुसलमान की आम दावत को कबूल करे। रही बात अकीके की, अकीके की दावत हो या वलीमे की दावत हो, तो ये दोनों दावत मुस्तस्ना है। क्यों? क्योंकि अगर वलीमे के अंदर खिलाफ शरा, शरीयत के खिलाफ वहां काम हो रहा है, शादी है, वलीमा है, म्यूजिक का इस्तेमाल हो रहा है, नाच और गाने हैं, बज रहे हैं, और इसी तरीके से और दीगर किस्म के हरकत हो रहे हैं वहां पर, अकीके के अंदर भी, अकीके की दावत में भी अगर यही मामला हो रहा है, तो दूसरे मुसलमान को चाहिए कि वो उसकी दावत पर लब्बैक ना कहे, यानी उसकी दावत में शरीक ना हो। हाँ, अगर कोई शख्स इस वजह से शरीक हो रहा है कि वहां वो जाएगा, अपने मुसलमान भाई को बतलाएगा कि ये तुम्हारे वलीमे की दावत में जो म्यूजिक बज रहा है, नाच और गाने हो रहे हैं, और इसी तरीके से वो उमूर अंजाम दिए जा रहे हैं जिसे शरीयत ने मना किया है, इस मकसद के तहत जा रहा है कि वो अपने मुसलमान भाई को उससे रोकेगा, तो जा सकता है। और अगर खिलाफ शरा काम नहीं हो रहे हैं, वलीमा का दावत हो, अकीके की दावत हो, या इसी तरीके से कोई आम दावत हो, तो एक मुसलमान के लिए जरूरी है कि अपने मुसलमान भाई की दावत पर लब्बैक कहे, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, वमन लम युजीब अद्दावा फकद असल्लाहु व रसूलु, कि जिसने अपने मुसलमान भाई की दावत को कबूल नहीं किया तो गोया कि उसने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की। तो हमें चाहिए कि हमारा भाई, हमारा मुसलमान भाई हमें दावत दे, तो हमें चाहिए कि हम उसकी दावत को कबूल करें। आम तौर पर होता क्या है, अगर एक मुसलमान गरीब है, अगर वो किसी ऐसे मुसलमान को दावत दे रहा है जो अमीर है, पैसे के मामले में खानदान के एतबार से आला और ऊंचे मकाम पर फाइज हैं, तो गरीबों की दावत को कबूल नहीं करते हैं। हालांकि ये बिल्कुल गलत है, हमें बचना चाहिए इससे। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान, चाहे वो गरीब हो, अमीर हो, किसी भी खानदान से ताल्लुक रखते हो, हर मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर जो हक है, यानी दावत अगर दे, तो हर मुसलमान को चाहिए कि उसकी दावत पर लब्बैक कहते हुए उसकी दावत को कबूल करे। मोहतरम नाजरीन, एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर जो तीसरा हक है वो ये कि जब वो तुमसे खैर ख्वाही तलब करे तो चाहिए कि तुम उसकी खैर ख्वाही करो। सैयदना तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दीन अन्नसीहा, कुलना लिमन, قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दीन ये खैरख्वाही का नाम है। सवाल किया गया किसके लिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया अल्लाह के लिए। अल्लाह की खैरख्वाही का क्या मतलब? अल्लाह रब्बुल आलमीन की खैरख्वाही का मतलब ये कि मुकम्मल तौर से अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान लाया जाए और इखलास के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत की जाए, उसमें रिया और नमूद ना हो। किताब की खैरख्वाही, किताब की खैरख्वाही का मतलब ये
कि उसकी किताब, उस किताब की तस्दीक की जाए, उस किताब की तलावत की जाए, उस किताब के अंदर तहरीफ से बचा जाए, उस किताब के अंदर जिन चीज़ों का हुक्म दिया गया है उस पर अमल पैरा हो, जिन चीज़ों से मना किया गया है उससे इज्तनाब किया जाए। रसूल की खैरख्वाही का मतलब ये कि रसूल के रिसालत की तस्दीक की जाए, रसूल की सुन्नतों पर अमल किया जाए। मुसलमान हुक्मरा की खैरख्वाही का मतलब ये कि दीन के मामले में, हक के मामले में उनकी मदद की जाए, गैर मासियत में उनकी एतात की जाए। अगर वो सीधे रास्ते से मुनहरिफ हो रहे हैं, हट रहे हैं, तो चाहिए कि उनकी रहनुमाई अच्छी की जाए और उनके खिलाफ खुरूज और बगावत ना किया जाए, इल्ला ये कि वो खुल्लम खुल्ला कुफ्र का इजहार करने लगे हों। और आम मुसलमान की खैरख्वाही का मतलब ये है कि उनके लिए दीन और दुनिया की इस्लाह के लिए उनकी सही रहनुमाई की जाए, उन्हें सीधे रास्ते की तरफ रहनुमाई की जाए, मारूफ काम का उन्हें हुक्म दिया जाए और बुनकर काम से उन्हें रोका जाए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर आम मुसलमानों की खैरख्वाही बतलाई कि आम मुसलमानों की खैरख्वाही ये है कि उनकी रहनुमाई की जाए, इस तरीके से उनकी रहनुमाई की जाए, उन्हें सीधे रास्ते की तरफ दावत दी जाए, उन्हें बुलाया जाए, उन्हें सीधा रास्ता बताया जाए कि ताकि उनकी दुनिया भी सुधर जाए, दुनिया भी उनकी अच्छी हो जाए और इसी तरीके से आखिरत भी उनकी अच्छी हो जाए। तो एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर तीसरा हक ये है कि जब वो खैरख्वाही तलब करे तो दूसरे मुसलमान को चाहिए कि उसकी खैरख्वाही करे। मोहतरम नाजरीन, एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर चौथा हक ये है कि जब वो छींके, उसको छींक आए, तो दूसरे मुसलमान को चाहिए कि उसका जवाब दे। जवाब वो कब देगा? एक मुसलमान को छींक आई, जब वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो दूसरे मुसलमान को चाहिए कि उसके जवाब में यरहमकल्लाह कहे। फिर छींकने वाले के लिए ज़रूरी है कि वो कहे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिह बालहु। हाँ, अगर एक मुसलमान शख्स उसको छींक आई लेकिन छींकने के बाद उसने अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहा तो दूसरे मुसलमान को चाहिए कि वो यरहमकल्लाह ना कहे। हाँ, अगर उसे नहीं मालूम है तो दूसरे मुसलमान को चाहिए कि बतलाए कि जब तुम्हें छींक आए तो तुम अल्हम्दुलिल्लाह कह लिया करो। लेकिन अगर वो जानबूझ करके एक मुसलमान छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहता है तो दूसरा मुसलमान उसके जवाब में यरहमकल्लाह ना कहे। लेकिन अगर एक मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो उसके जवाब में दूसरे मुसलमान को चाहिए कि वो यरहमकल्लाह कहे। फिर छींकने वाला यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिह बालकुम कहे। ये एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर हक है। हाँ, अगर एक मुसलमान को बार बार छींक आ रही है, बार बार वो अल्हम्दुलिल्लाह कह रहा है, तो तीन मर्तबा की इजाज़त है कि दूसरा मुसलमान उसके छींकने पर जब वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो यरहमकल्लाह कहे। और उसको ज़्यादा छींक आ रही है तो ये एक गोया की एक तरह सर्दी है, बार बार जवाब देना ज़रूरी नहीं है। मोहतरम नाज़रीन, एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर चौथा हक ये है कि एक मुसलमान जब बीमार हो तो दूसरे मुसलमान को चाहिए कि उसकी इयादत करे। इयादत कैसे करना है? इयादत का मतलब होता है कि एक मुसलमान बीमार हो गया तो दूसरे मुसलमान को चाहिए कि जाए, उससे मुलाकात करे, उसके पास बैठे, उसके पास जा करके उसके सामने अच्छी गुफ्तगु करे और उसे तसल्ली दे और उसे ये कहे कि ये मर्ज जो तुम्हें लाहिक हो गया है, इस मर्ज से अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे गुनाहों को दरगुजर करेगा। इस मर्ज के अंदर तुम मुब्तला हो, तुम्हें तकलीफ हो रही है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी इस तकलीफ की वजह से तुम्हारे सगीरा गुनाहों को अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ फरमा दे। इसी तरीके से एक मुसलमान को चाहिए कि दूसरे मुसलमान के पास जब जाए बैठे, वो बीमार है, तो उसके सामने दुआया कलिमात पेश करे, अच्छे कलिमात खुद उसके सामने कहे और उसको भी तलकीन करे, दुआ बतलाए कि तुम इस तरीके से दुआ पढ़ो, ये दुआ जब तुम पढ़ोगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तुमको इस दुआ के जरिए से शिफायाब कर देगा,
इस तरीके से एक मुसलमान को चाहिए कि दूसरे मुसलमान की अयादत के लिए जाए, उससे मुलाकात करे, बार बार मुलाकात करे और इसी तरीके से अच्छे बात की उसे तलकीन करे। और एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर हक ये है कि अगर एक मुसलमान का इंतकाल हो जाता है, वो मर गया, तो दूसरे मुसलमान को चाहिए कि उसके जनाजे के अंदर शरीक हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन शहिद अल जनाजा हत्ता युसल्ली लहू फलहू क़िरात, कि जिसने किसी मुसलमान भाई के नमाज जनाजे में शरीक हुआ तो उसके लिए एक क़िरात, वमन शहिदा हत्ता तुदफन लहू कान लहू क़िरातान, और जिसने नमाज जनाजा के साथ साथ उसके तदफीन तक वो रुका रहा, उसके दफन करने वक्त वो रुका रहा, तो उसको दो क़िरात सवाब है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि ये क़िरातान क्या चीज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, उहुद पहाड़ के बराबर नेकी, यानी इतनी बड़ी नेकी कि अगर एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के जनाजे में शरीक होता है, जनाजे की नमाज पढ़ता है और उसको दफन करने तक वहां रुके रहता है, उसे मिट्टी दे करके जब वापस आता है, तो इतनी बड़ी नेकी का उसे हासिल हो जाएगी। यानी एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर जो हक है वो हक भी अदा हो जाएगा, और इसी तरीके से जो बड़ी नेकी उहुद पहाड़ के बराबर नेकी, इतनी बड़ी नेकी जनाजे में शरीक होने की वजह से वो शख्स हासिल कर लेगा। तो एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर एक हक ये भी है कि जब उसका इंतकाल हो जाए तो उसे चाहिए कि उसके जनाजे में शरीक हो। मोहतरम नाजरीन, इसी तरीके से एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान पर हक ये है कि उसको तकलीफ ना पहुंचाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाया, والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا, कि वो लोग जो मोमिन मर्द और मोमिना औरत को तकलीफ देते हैं तो उसका गुनाह ऐसे ही है कि जैसे किसी ने किसी शख्स पर बहतान बांधा। बहतान बांधना ये कितना बड़ा गुनाह है। तो एक मुसलमान एक मोमिन बंदे को, एक मुसलमान औरत को तकलीफ देना गोया कि बहतान के बराबर गुनाह है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसे मना फरमाया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हदीसों के अंदर इस ताल्लुक से बयान फरमाया कि ला तहासदु, तुम एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से हसद ना करे, वला तनाजशु वला तबागजु वला तदाबरु वकूनु इबादल्लाह इख्वाना, कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से ना हसद करे ना ही उससे बुग्ज करे, और इसी तरीके से एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को पीठ ना दिखाए, यानी उससे कतई ताल्लुक ना करे, या इसी तरीके से सौदा करते वक्त वो मुबालगा आराई से काम ना ले। वकूनु इबादल्लाह इख्वाना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ बंदो तुम भाई भाई बनकर रहो। वकूनु इबादल्लाह इख्वाना, अल्लाह के बंदो आपस में एक दूसरे से भाई भाई बनकर रहो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्मुमिनु लिल्मुमिनि कल बुनियान यशुद्दु बादुहु बादा, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए एक इमारत की तरह है, कि जिस तरीके से एक इमारत का एक ईंट दूसरे ईंट से जुड़ा हुआ रहता है, इसी तरीके से चाहिए कि एक मुसलमान को दूसरे मुसलमान से इसी तरीके से मिलजुल कर रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मसल المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم, कि एक मुसलमान की दूसरी एक मुसलमान की मिसाल दूसरे मुसलमान के बारे में, मसल المؤمنين في توادهم, एक दूसरे से मोहब्बत करने में, एक दूसरे के साथ नरमी पैदा करने में, एक दूसरे के साथ शफकत से पेश आने में, एक जिस्म की तरह है, कि जिस तरीके से जिस्म का एक अज़ू बीमार होता है, एक अज़ू को तकलीफ होती है, तो उसकी वजह से पूरा जिस्म पूरे जिस्म को तकलीफ होती है, पूरे जिस्म को परेशानी होती है, उसी तरीके से एक मुसलमान को होना चाहिए कि हमेशा हर मुसलमान की मदद की जाए, एक मुसलमान का दूसरे मुसलमान से मोहब्बत किया जाए, और इसी तरीके से अपनी ज़बान के ज़रिए से कोई ऐसा कलिमा ना निकाला जाए कि जिसके ज़रिए से दूसरे मुसलमान को तकलीफ़ हो।
ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खूब बतलाए हैं। यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी बयान फरमाया कि मन मरा फी शय मिन मसाजिदिना औ अस्वाकुना, कि तुम में से अगर कोई शख्स किसी मस्जिद से गुजरता है या बाजार में चलता है तो उसे चाहिए कि अपने तीर को रोक दे, कि कहीं ऐसा ना हो कि एक मुसलमान भाई गुजर रहा हो और वो जो तीर तुमने चलाई है उस तीर के जरिए से उसे तकलीफ पहुंचे, उसे नुकसान पहुंच जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बना फरमाया है कि तीर चलाने वक्त भी हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई मुसलमान बंदा वहां से गुजर रहा हो और उसे तकलीफ हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि इस दुनिया के अंदर अगर कोई शख्स किसी मुसलमान की मदद करता है और उसकी परेशानी के अंदर अपनी इस्तेआत के मुताबिक उसकी मदद करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन क़यामत के दिन उसकी मदद करेगा। अगर एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के ऐब को पोशीदा रखता है, उसके ऐब को छुपाता है, तो क़यामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स के ऐब को छिपाएगा। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाया, आप जरा गौर करें इस आयत करीमा पर, आज मामला क्या है? आज मामला यही है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से बुग्ज करते हैं, हसद रखते हैं, कीना रखते हैं और इसी तरीके से कभी कभार का मामला ऐसा भी होता है कि उसे कत्ल कर देते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाया, मन कतल नफ्सम बगैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्ज फकअन्नमा कतल अन्नास जमीअ, कि जिसने किसी एक मुसलमान जान को नाहक कत्ल किया तो गोया कि उसने पूरी इंसानियत का कत्ल कर दिया, और जिसने किसी एक मुसलमान भाई के जान की हिफाजत की तो गोया कि उसने तमाम इंसानियत की हिफाजत की। तो आप इस आयत करीमा पर गौर करें कि एक मुसलमान को कत्ल करना ये कितना बड़ा गुनाह है कि अगर एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को कत्ल कर देता है तो गोया कि उसने पूरी इंसानियत को कत्ल कर दिया, कि इतना बड़ा गुनाह, हमें इससे बचना चाहिए। आज हमारे माशरे में बहुत सारी बुराइयां हैं, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से हसद करते हैं, बुग्ज़ रखते हैं, कीना रखते हैं, हमेशा यही चाहते हैं कि दूसरे मुसलमान को बेइज्जत कर दिया जाए और इसी तरीके से वो हमसे आगे कहीं ना बढ़ जाए। इस तरीके से लोगों के दिलों के अंदर इस तरीके की बातें रहती हैं, हमें इससे बचना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हुकूक बतलाए हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजाते खुद उस पर अमल पैरा थे। सहाबे कराम रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन को भी इस बात की तालीम दी, सहाबे कराम रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन भी इस पर अमल पैरा रहे। हमारे लिए भी चाहिए कि हम हर मुसलमान के हकूक को अदा करने की कोशिश करें और इसी तरीके से जिन चीज़ों से हमें मना किया गया है, मुसलमानों को तकलीफ देना, उनसे हसद करना, उनसे बुग्ज करना, कीना अपने दिल में रखना, हमें इस चीज़ से बचना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को एक दूसरे के हकूक को पहचानने और एक दूसरे के हकूक को अदा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله الدين النصيحة کیونکہ دین خیر خواہی کا نام